जय हिंद फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल बजरंग एट वर्कशॉप में। मैं नरेंद्र। फ्रेंड्स, TVS XL100 BS6 इस मोटरसाइकिल का फ्यूल पंप रिपेयर करते हैं इस वीडियो में। तो कंप्लीट फ्यूल पंप रिपेयरिंग का वीडियो आप देख सकते हैं, बने रहे वीडियो में। स्कूटर का स्टार्टिंग प्रॉब्लम था और सही से स्टार्ट नहीं हो रही थी, इसलिए हमने फ्यूल पंप मोटर को असेंबली को खोला है और आपको दिखाते हैं कि इसको कैसे जोड़ना है। यह है मोटर जो फ्यूल पंप बॉडी के अंदर फिट रहता है। और इसके ऊपर देखिए छोटा सा बेरिंग है। इसका प्ले चेक करना है, इसमें ज़्यादा प्ले नहीं होना चाहिए। ये लॉक्स है और ये स्क्रू है उसके। ये डायफ्राम है, इसमें दो पोजीशन है, जोड़ते समय आपको दिखाएंगे। और ये देखिए पेट्रोल की सप्लाई पाइप और ये इन और आउट की बॉडी पेट्रोल सप्लाई। इसके अंदर वन वे NRD वॉल्स लगे रहते हैं जो सफ़ेद दिखाई दे रहे हैं। एक में सक्शन होता है और एक में पेट्रोल का आउट किया जाता है जो वापस दोबारा नहीं आता। ये नॉन रिटर्निंग वॉल के काम करते हैं। और ये डायफ्राम बॉडी, यहाँ पे देखिए ये मोटर के साथ जुड़ा रहता है डायफ्राम होल्डर। और ये पिस्टन पिन टाइप में जो सक्शन के लिए वर्क करता है। ये सारे पार्ट हमने खोल दिए हैं और इसको क्लीन करके कंप्लीट फिटिंग का वीडियो बने रहे हैं, वीडियो में आप देख सकते हैं।
कंप्लीट क्लीनिंग प्रोसीजर होने के बाद देखिए इसको कंप्लीट असेंबली को टाइट करते हैं, ब्रैकेट और स्क्रू, और इस असेंबली को फ्यूल पंप मोटर असेंबली को मोटरसाइकिल के साथ फिटिंग करते हैं। ब्रैकेट पोजीशन, प्लेन वाला हिस्सा ऊपर, यहाँ पे देखिए असेंबली रेडी है, और इसको क्लीन करने के बाद अभी टेस्ट करेंगे। गेज और कनेक्शन सॉकेट जुड़ने के बाद देखिए यहाँ पे ये पेट्रोल की इन पाइप और ये आउट इंजेक्टर के लिए नीचे की साइड से। यहाँ पे देखिए आउट, जैसे चाबी स्विच इग्निशन स्विच ऑन करते हैं फ्यूल प्रेशर बढ़ना चाहिए, इसको 2-3 बार ऑन ऑफ करते हैं स्विच को ताकि प्रेशर मेंटेन रहे। 40 तक गेज में प्रेशर शो होना चाहिए। जितना फुल प्रेशर रहेगा इसका मतलब पंप का असेंबल बिल्कुल सही है, और यहाँ पे गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। फ्यूल पंप असेंबली फिटिंग करने के बाद इंजेक्टर टेस्ट करते हैं। यहाँ पे इंजेक्टर में कनेक्शन दे दिया है पेट्रोल इन सप्लाई, जो पंप से आउट होती है, और इंजेक्टर में इन होती है। यहाँ पे इग्निशन स्विच ऑन करेंगे तो जैसे पंप ड्राइव लेगा, यहाँ पे देखिए पेट्रोल स्प्रे इंजेक्टर का, ये बिल्कुल बढ़िया से स्प्रे होना चाहिए, तभी गाड़ी स्टार्ट हो सकती है। इसको फिट करते हैं और 8 नंबर स्पैनर की मदद से बोल्ट को टाइट करते हैं इंजेक्टर वाला। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बाइक स्टार्ट हो चुकी है। तो इस तरीके से हमने BS6 TVS XL100 स्कूटर का फ्यूल पंप मोटर ओवरऑल किया है। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं। गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।